मिलिए ज़रा हमारे कनूर से। ये देखिए किस तरह से दोस्तों ये दावत उड़ा रहे थे मकाई की, और जाकर के डर के वहाँ पर बैठ गए कोने में। माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और दोस्तों एक खुशखबरी आपको देनी है कि इन्होंने मीटिंग करना स्टार्ट कर दिया दोस्तों। बहुत ही प्यारी ये मीटिंग करने लगे हैं। तो अब जल्दी हमारे सेटअप पर दोस्तों इनके भी अंडे आएंगे। आप देख सकते हैं इनका कलर देखिए कितने प्यारे, कितने ब्राइट कलर हैं। तो इनको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगे, बस आपको मिलाना था इनसे, इसलिए मैंने एक झलक इनको दिखा दिया। अब अपने बजीज से मिल लेते हैं दोस्तों। ओहो भाई हमारा रेम्बो को देखिए। हमारा रेम्बो जो है दाना खा रहा था, दाना इन्होंने भी खाया नहीं पूरा दोस्तों। गर्मी ज़्यादा पड़ रही है जिसकी वजह से ये दाना नहीं खा पा रहे। देखिए किस तरह से ये हाँप रहा है। लेकिन मैंने यहाँ देखिए पानी, ओह भाई देखिए यहाँ पर क्या पड़ा हुआ है, एक अंडा पड़ा हुआ है यहाँ पर। इसको निकालते हैं। इन्होंने बदमाशी करी है, शायद लड़ाई करी है या गर्मी की वजह से दोस्तों। ये देखिए ओ भाई टूट गया, पूरा टूट ही गया दोस्तों मेरे हाथ से। मैंने निकालने की कोशिश करी, देखिए किस तरह से पूरा टूट चुका है अंडा। तो ऐसा इन्होंने क्यों किया होगा मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, यहाँ पर धूप भी आ जाती है सुबह सुबह थोड़ी सी, जिसकी वजह से मेरे ख्याल से ये लोगों ने डिस्टर्ब हो करके अपना अंडे को मटकी से बाहर निकाल के फेंक दिया, जिसकी वजह से वो अंडा ख़राब हो गया। तो देखिए दोस्तों किस तरह से ख़राब हो गया। भाई इनकी भी गर्मी का कुछ इलाज करना पड़ेगा, वरना यार गर्मी में इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। देखिए हमारा टोटो पीछे वाइट वाला कैसे बैठा हुआ है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत। चलो भैया डिस्टर्ब नहीं करते तुमको भी। हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अयान और मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने इस ब्लॉग में। तो दोस्तों आपने जैसे कि ब्लॉग के स्टार्टिंग में हमारे सनकनूर और बजीज से मिल गए, तो ऐसे ही आपको दोस्तों अपने पिजन से भी मिलाएंगे, क्योंकि आप लोग की दुआ की उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे सेटअप पे दोस्तों एक एक करके सारे पिजन बीमार हो रहे हैं, लकवे में जा रहे हैं। तो यार उनका इलाज करेंगे और आपको मिलाएंगे यार। बच्चे भी उनके दिखाएंगे, प्यारे प्यारे चिक्स उनके यूनिक कलर में निकले। और हाँ एक काम और करेंगे, लवबर्ड की कॉलोनी में जाकर उनके बच्चे देखेंगे, अगर बड़े हो गए तो उनको उठाएंगे चल करके। क्या हैंड फीड पे उनको ले ले, क्योंकि बच्चे ज़्यादा हैं और उनके पेरेंट्स जो है उनको फीड नहीं करा पाएंगे, तो उनको उठाना पड़ेगा। तो चल के उठाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने बीमार कबूतर दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखिए हमारे बीमार कबूतरों की पूरी फौज यहाँ तैयार हो रही है। और ऐसा क्यों हो रहा है हम अभी भी नहीं समझ पा रहे हैं। डेली हमारा एक कबूतर बीमार हो रहा है, लकवे में जा रहा है। हमें लग रहा है यार हमारा पूरा लॉफ्ट खाली हो जाएगा इसी तरह से दोस्तों। और ऐसा क्यों हो रहा है मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। मुझे लग रहा है इनको विटामिन या मिनरल की कमी है या क्या प्रॉब्लम है दोस्तों। देखिए किस तरह से हो रहा है। अभी भी नीचे भी हमारा एक था हो रहा था बीमार, उसको भी देख लेते हैं दोस्तों। ओ भाई काम हो गया। तो ये देखिए दोस्तों हमारा शराजी का बच्चा, जो कि हमारे शराजियों में हमेशा से ये प्रॉब्लम आती है। और फिर इस बार यही हो गया कि इसका कोई भी बच्चा हमारे शराजी का दोस्तों बच नहीं पाता। ये देखिए वो भी गर्दन तोड़ हो गया, उसको भी उठाना पड़ेगा भाई। अंदर घुस करके बहुत अंदर बैठा हुआ है। ये देखिए दोस्तों इसका भी दोस्तों मामला देखिए ख़राब हो चुका है। और इसकी आँखों में थोड़ी सी गड़बड़ थी। आप इसकी आँखें देखिए दोस्तों, वाइट वाइट झिल्ली आ रही इसकी आँखों पे। तो हम इसका इलाज कर रहे थे और ये साथ ही साथ गर्दन तोड़ भी हो गया। चलो यार इसको भी उनकी फ़ौज में शामिल कर देते हैं दोस्तों। जाओ भाई तुम भी यहाँ पर जाओ, आज से तुम भी यहाँ पर रहोगे, इन लोगों के साथ शामिल हो जाओ। तो दोस्तों हमारे देखिए 5 कबूतर हमारे टेढ़े हो चुके हैं, गर्दन तोड़ हो चुके हैं। और ये देखिए दोस्तों लड़ाई करने से बाज नहीं आ रहे हैं, मारने से बाज नहीं आ रहे हैं। ये देखिए मार कहाँ रहे, ये देखिए उसको मारना चाह रहा है लेकिन अपनी गर्दन की वजह से उसको मार नहीं पा रहा है। तो दोस्तों इनको इलाज कर रहे हैं, इनका चल रहा है ट्रीटमेंट। ये देखिए पूरा टेढ़ा हो रहा है। हमारे देखिए पीछे माशाल्लाह 2 कबूतर जो हैं ये काफ़ी हद तक ठीक हो चुके हैं। और ये देखिए ये भी थोड़ा सा है इसका, लेकिन पीछे वाले देखिए काफ़ी हद तक ठीक हो चुके हैं। तो दुआ है इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाएंगे वो भी। और ये देखिए भाई बीमार है लेकिन बाज नहीं आ रहे, लड़ाई करने से हटो दूर। बीमार है लेकिन फिर भी बाज नहीं आ रहे। तो अभी इनको डिस्टर्ब नहीं करते दोस्तों, इनकी दवा वगैरह कर रहे हैं। और मैं आपको बता दूं इनकी दवा में क्या करना है, अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाए दोस्तों। मैंने ये अपने 2 कबूतरों को काफ़ी हद तक ठीक किया, इससे पहले भी कुछ कबूतरों को ठीक किया है। तो इनको करना कुछ नहीं होता दोस्तों, इनको बस भरपेट खाना देना होता है। ओवर ईटिंग नहीं करानी होती, ओवर नहीं खिलाना होता खाना। बस इनको इतना खिलाना होता है कि इनका पेट भर जाए। और इनका पेट भरा जाए और इनको पानी जो है दोस्तों आप अपने हैंड फीडिंग से ही पिलाएं। इनके उसमें बर्तन में ना रखे पानी इनके केज में। देखिए किस तरह से लड़ रहा है। भाई क्या कर रहे हो यार, तुम जाओ अपना खेलो, वो अपना खेलो। और इनको दोस्तों ये ऐसी बीमारी ज़्यादातर जो देखा गया है ऐसी बीमारी होती है इनको विटामिन की कमी की वजह से। और इनको न्यूरोबियन फोर्ट वगैरह दें। इनको न्यूरोबियन फोर्ट एक टैबलेट आती है, 1 रुपये की एक मिलती है, मल्टीविटामिन होती है। आप उनको आधी गोली दें, सुबह आधी गोली शाम, फिर उसके बाद जैसे जैसे ठीक होने लगे तो फिर केवल एक टाइम कर दें। तो इंशाल्लाह आपके कबूतर ऐसे ही ठीक हो जाएंगे। तो भाई देखिए लड़ाई कर रहा है, इसका कुछ करना पड़ेगा, वरना यार ये इसको और बीमार कर देगा।
दोस्तों सारी बीमारियों से अपने पिजन को बचाने का एक उपाय है ये सूखी रोटी। तो आप अपने कबूतरों की डाइट में दोस्तों सूखी रोटी शामिल करें, जिससे उनको जो है फाइबर वगैरह की जो कमी होती है वो पूरी होगी, और इसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है सूखी रोटी में। तो आप वो दें तो बीमारी से भी इंशाल्लाह दूर रहेंगे। अभी मुझसे गलती हो गई कुछ दिनों में कि मैंने अपने पिजन को, मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था दोस्तों, मेरी तबीयत भी सही नहीं चल रही थी, तो मैंने अपने पिजनों को खोला नहीं, अंदर ही दाना पानी दे रहा था, जिसकी वजह से उनकी मेरे ख्याल से ऐसी हालत हो रही, उनको विटामिन और मिनरल्स की कमी हो गई। तो ये रोटी इनको दे देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अपने इन कबूतरों को खोलेंगे, इनको भी बाद में खोलेंगे क्योंकि ये थोड़े से बीमार हैं, तो हमारे कबूतर बिल्कुल ठीक हैं। तो इनको खोल के दाना पानी करा देते हैं और उसके बाद ही उनको खोलेंगे। ये देखिए बाहर आ रहे हैं, मैं आपको अंदर का भी दिखा दूँ माहौल। ये देखिए इनका एक चीज़ है दोस्तों, ये कहाँ बैठा हुआ है घुस करके, आ जाओ भाई इधर आ जाओ, वहाँ कहाँ तुम हो। तो दोस्तों देखिए एक इनका ये चीज़ है, ये यहाँ पर बैठा, और हमारे शराबी का मेल देखिए अंडों पर बैठा हुआ माशाल्लाह। तो आ जाओ भाई, आ जाओ बाहर आ जाओ। ये देखिए दोस्तों हमारा सेंटीनेट का मेल आ रहा है। ये दोस्तों जितने भी पट्ठे हैं ना, जो भी ऊपर हैं इधर हैं, वो सब इन्हीं के बच्चे हैं दोस्तों। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा प्यारा है हमारा ये। और इसको अगर बीमार हो गया तो दोस्तों मैं बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर पाऊँगा, मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगा। ये हमारा बहुत ही प्यारा प्यारा, तो इसलिए इनको मैं अलग सेपरेट खोलता हूँ। ये खा लेंगे उसके बाद मैं बाकी में खोलूँगा। दोस्तों काफ़ी देर हो गई और ये बाहर आ ही नहीं रहे, तो मुझे क्या करना होगा, इनको पकड़ के ही निकालना पड़ेगा। आ जाओ भाई, आ जाओ बाहर आ जाओ। ये देखिए एक को मैं छोड़ूंगा अभी, खुद ही सबके सब आ जाएंगे। आ जाओ यार, इनको पकड़ के निकालना पड़ता है। आ जाओ, ये देखिए अब आ जाएंगे बाकी। ये देखिए मेल भी आ गया इसका। और हमारा शराजी का मेल दोस्तों जो है वो अंडों पर बैठा है, इस वजह से अभी बाहर नहीं आया। ये देखिए इन्होंने रोटी खाना शुरू कर दिया है, और रोटी इनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद भी होती है रोटी। देखिए हमारा सेंटीनेट का मेल माशाल्लाह रोटी खाने लगा है, और फीमेल अभी परेशान है, देख रही है कि भाई कहाँ गए, क्योंकि दोस्तों 4-5 दिन हो गए मैं इनको नहीं खोल पाता हूँ ज़्यादा, और इस वजह से ही ये बीमार पड़ रहे हैं। लेकिन अब मैंने सोच लिया भाई कुछ भी हो जाए मुझे, मैं बीमार भी हो जाऊँ, लेकिन इनको आधा घंटा तो मैं डेली खोलूँगा, जिससे थोड़ा सा टहल लें और खा पी लें बढ़िया से। ये देखिए खाने भी हमारे शराजी का मेल अंदर पे बैठा, वो भी जब ये फीमेल खा के अंदर जाएगी तो वो भी बाहर आ जाएगा। पहले इनको खिला के फिर उन लोगों को, वो देखिए वहाँ से देखिए फड़क रहे बाहर निकलने के लिए। देखिए दिखाता हूँ, ये देखिए इस तरह से परेशान हो रहा है। लेकिन अभी मैं खोलूँगा इनको थोड़ा रुक करके, और इधर भी देखिए इधर भी परेशान हो रहे हैं, लेकिन अभी मैं इनको नहीं खोलूँगा, पहले इनको खाने देता हूँ। तो दोस्तों हमारे इन कबूतरों ने दाना पानी कर लिया है, अब दूसरों को मौका देते हैं, इनको अंदर डाल देते हैं। जल्दी जाओ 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 भाई जाओ, जल्दी जाओ अंदर जाओ, और जल्दी जाओ अंदर जाओ। तो भाई पकड़ लिया दोस्तों, इनको पकड़ लिया। अब इनको बंद कर देते हैं। अब बंद करने पर दोस्तों हम इधर अपने कुछ पिजन है हमारा एक जोड़ा, इसको खोलते हैं। ओ भाई देखिए कितना अग्रेसिव है, तो देखिए ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई बहुत अग्रेसिव है दोस्तों। इसको खोल देते हैं। और भाई तुम भी आ जाओ, बाहर आ जाओ, आएगा नहीं बाहर तो निकलना पड़ेगा। ये आ गया, और इधर से भी खोल देते हैं हमारे पिजन को। ये देखिए दोस्तों इन्होंने बीट देखिए कैसी करी है, एकदम हरी पानी की तरह करी है। तो इसको भी दवा वगैरह देनी, पता नहीं क्या हो रहा, हमारे सेटअप पे सब बीमार हो रहे हैं। ये देखिए हमारे सेंटीनेट के 2 पट्टे हैं दोस्तों, इनको यहाँ हमने बचा करके रखा था, वरना ये भी बीमार हो जाते दोस्तों। बस यही बचे हमारे सेटअप पे। तो दोस्तों आओ इनको भी खाने देते हैं। खाओ भाई खाओ। माशाल्लाह देखिए बिल्कुल अपने फादर के ऊपर गए, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह। आ जाओ भाई आ जाओ, बाहर आ जाओ, खा लो। दोस्तों अब ये लोग खाना खा लेंगे जब, तो उसके बाद फिर मैं इनको खोलूँगा। इन लोग को अभी दाना पानी हो जाए, उसके बाद मैं इनको खोलता हूँ। वो देखिए अंदर चला गया। तो दोस्तों अब इनका भी समय हो चुका है समाप्त, तो इनको भी अंदर बंद कर देते हैं जल्दी से। चलो जाओ भाई जाओ, अंदर जाओ अंदर जाओ। और इनका ऊपर है केज, तो इनको ऊपर डाल देते हैं। जाओ भाई तुम अपने केज में जाओ। और तुम अंदर क्या कर रहा है, ये देखिए भाई साहब ये तो अलग ही आतंक करे हुए हैं, इसको पकड़ना पड़ेगा। अंदर घुस गया भाई, जाओ इधर आओ, इधर आ ही नहीं रहे। आ जाओ भाई आ जाओ, आ गया। तो इनको यहाँ बंद कर देते हैं, इनको यहाँ बंद कर देते हैं।
तो दोस्तों खोल लिया अब मैंने नीचे वाले जोड़े को जो कि अंडे पर है। तो इनको भी 3-4 दिन हो गए दोस्तों खोले हुए, जिससे ओ भाई काट रहा है दोस्तों, ये डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो ये देखिए मैं इनको बाहर निकालता आने की कोशिश कर रहा हूँ। आ जाओ भाई, आ जाओ, खाओ। इनको भी दोस्तों खोल के थोड़ा सा रिलैक्स फील कराते, खाओ भाई, थोड़ा सा चल रहे दोस्तों ये भी, जिससे ये प्रॉपर भाई हो जाए। देखिए ये भी एकदम ग्रीन बीट कर रहे हैं दोस्तों। हमारे जितने भी पिजन सब ग्रीन बीट कर रहे हैं, सबको दवा की ज़रूरत है, सब बीमार हो रहे हैं। तो देखिए दोस्तों हमने भी इनको फाइनली बंद कर दिया। और क्या करेंगे अब, तो इनको दोस्तों थोड़ा सा ढक देते हैं, जिस तरह से मैंने नीचे ढका है। तो नीचे ढकने का रीज़न दोस्तों ये होता है कि बाहर बिल्ली वगैरह जो आती है या जंगली कबूतर वगैरह आते हैं, तो दोस्तों ये रिलैक्स रहते हैं, थोड़ा सा इनको दिखाई नहीं देता, जिसकी वजह से थोड़ा रिलैक्स रहते हैं। और जंगली कबूतर जो इनके ऊपर कूदते हैं, पिंजड़े पे इनके चिपकते हैं और बिल्ली इन पे अटैक करती है, तो थोड़ा सा ये सदमे में हो जाते हैं। इसलिए यहाँ पे अगर हम ऐसे ढक देंगे तो इनको बाहर का कुछ नहीं दिखेगा और बाहर वालों को अंदर का कुछ नहीं दिखेगा, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा रिलैक्स रहेंगे और डिप्रेशन से दूर रहेंगे। तो अब मेन काम अपना करते हैं दोस्तों, चलते अपने अल्फा केज के अंदर और लवबर्ड के बच्चों को चेक करते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके अपने अल्फा केज के अंदर और हमारे रैबिटों को देखिए किस तरह से दोस्तों राजाओं की तरह यहाँ पर फैल कर लेटे हुए हैं आराम से। आप पहले इनसे मिलिए, ये देखिए किस तरह से मौज मस्ती एकदम काट रहे हैं फुल। यहाँ पर इनके पड़ोसी पिजन वगैरह भी हैं, तो यहाँ से ये बात करते रहते हैं। और देखिए कैसे आराम से इनकी आंखें देखिए, और बहुत ही ज़्यादा मज़े के साथ यहाँ पर लेटे। और एक देखिए कि यहाँ पर लेटा हुआ है ये नीचे से, ये देखिए कितना खूबसूरत है दोस्तों, ब्लैक एंड वाइट यहाँ पर। लेकिन हम ये काम के लिए नहीं आए, हम आए जो काम के लिए अपने भाई लवबर्ड के बेबीज़ देखते हैं कि कितने बड़े हुए। अगर उनके फैदर आ चुके होंगे थोड़े बहुत तो उनको उठा लेंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों अभी यहाँ पर हमारे करीब 5 चिक्स हैं, जो कि अभी दोस्तों आंखें इनकी नहीं खुली है। एक इसमें चिक्स जो सामने दिख रहा है उसकी थोड़ी आंख खुली हुई है, लेकिन अभी इनके प्रॉपर फैदर नहीं आए हैं दोस्तों, और इनकी आंख भी सही से नहीं खुली है, तो अभी इनको नहीं उठा सकते हैं, वरना यार ये बाहर आकर के ज़ाया हो सकते हैं दोस्तों। देखिए एक बेबी और दिख रहा है दोस्तों इधर से। अब जरा ये देखेंगे तो बड़ा छोटा सा है ये, पीछे की तरफ दिखा नहीं दोस्तों, वो बेबी नहीं है, वो ईंट वगैरह कुछ है, मुझे बेबी लग रहा था। लेकिन देख के खुशी हुई, माशाल्लाह सब बहुत हेल्दी हैं। 5 बच्चे हमारे निकले और 5 माशाल्लाह बहुत हेल्दी हैं। और इस मटकी में भी देख लेते हैं, इसमें पहले देखते हैं तो नहीं इसकी मदर है दोस्तों, फीड करा रही है। अभी ये भी बहुत छोटे हैं दोस्तों बच्चे। रहो अभी ये डिस्टर्ब नहीं करा रहे यार, निकल गई, चलो निकल गई तो देख ही लेते हैं दोस्तों। ये देखिए बच्चे हैं यहाँ पर, लेकिन अभी इनके भी फ़ायदा नहीं निकले, छोटे बच्चे हैं दोस्तों, तो अभी इनको भी रहने देते हैं, अभी नहीं निकालेंगे यहाँ पर। तो ये दोस्तों 2 मटकी हो गई हमारी, दोनों में बच्चे हैं और अभी छोटे हैं। और यहाँ पर देखते हैं हमारे गुटका दोस्तों भी अंडे ऊपर बैठा है अपने। गुटका दिखाओ कितने अंडे बेटा, गुटका दिखाओ, थोड़ा टोका लगाते हैं दोस्तों यहाँ पर। गुटका देखें दोस्तों, गुटका जो है हटने से तैयारी नहीं है, लेकिन ये देखिए एक अंडा दिखा इसका, करीब ये भी 3 या 4 अंडे लिए बैठा हुआ है। उसको बैठा नहीं देते, डिस्टर्ब नहीं करते। यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पे भी घोंसला बना रही थी हमारे कुछ लवबर्ड, तो यहाँ पर भी कुछ है क्या? नहीं, केवल घोंसला दिख रहा है दोस्तों, अंडे नहीं है। यहाँ पर भी कुछ नहीं। और हमारे धानी वाले को देखते हैं, इसने भी कुछ दिया कि नहीं दिया। और भाई दिखाओ यार, है कुछ है कि नहीं है, देखें। अरे भाई ये भी नहीं दिखाने के लिए तैयार, ये भी दोस्तों अंडे लिए बैठी है, नहीं दिखा रही है, तो इसको भी डिस्टर्ब नहीं करते हैं, छोड़ देते हैं। तो दोस्तों ये फाइनल हो गया कि हमारी ये और ये मटकी में बच्चे हैं, जो कि अभी कम से कम 3 दिन लेंगे। 3 दिन बाद हम इनको उठाएंगे यहाँ से और आपको दिखाएंगे भाई किस तरह से उठाना है और इनको कैसे फीड कराना है। तो अभी दोस्तों काफ़ी छोटे, अभी अगर उठाएंगे तो ये हमारे पास से ज़ाया भी हो सकते हैं और नुकसान हो सकता है। देखिए मदर आकर के बैठ गई बहुत अच्छे से, माशाल्लाह तुमको यार बहुत बढ़िया थम्सअप देंगे, तुम बहुत अच्छे से फीड करा रही हो माशाल्लाह, बहुत अच्छे से फीड करा रही है अपने 5 बच्चों को, जो कि दोस्तों लवबर्ड के लिए 5 बच्चों को एक साथ फीड कराना बहुत मुश्किल होता। मुझे यही डर लग रहा था कि इस मटकी में बच्चे ज़्यादा हैं, कहीं ऐसा ना हो कि ये फीड सबको सही से ना करा रही हो। लेकिन भाई बहुत बढ़िया, ये बहुत अच्छी फीड करा रही है यहाँ पर, शाबाश हैं। तो ये मटकी में भी 2 बच्चे अच्छे से फीड हो रहे हैं। तो हम 3 दिन बाद दोस्तों 5 और ये 2 बच्चों को उठा लेंगे, 7 बच्चों को उठा लेंगे। और ये हमारे जो गुटका के ये बच्चे हैं दोस्तों, हमारे ये लवबर्ड के बच्चे, इनको भी एक बड़े केज में शिफ्ट करेंगे। अभी इनके साथ नहीं छोड़ सकते दोस्तों, क्योंकि ब्रीडिंग का सीज़न है, अभी छोड़ेंगे तो अंडे ख़राब कर देंगे, तो अभी नहीं छोड़ सकते, इनको दूसरे केज में रखेंगे हम लोग, ले करके आएंगे।
तो दोस्तों बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गए हैं लोग बाहर से, तो हम यहाँ पर निकलते हैं और अपने ब्लॉग को भी एंड करते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। व्लॉग को आज हम अपने अल्फा केज के अंदर ही ख़त्म कर रहे हैं यार, आपको दिखा रहे हैं क्योंकि हमको बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है दोस्तों। ये देखिए हमारे सन कनूर भी यहाँ से खिड़की खोल ली है, भी यहाँ से झाँकते रहते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें, और दोस्तों हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर चैनल को हमारे सब्सक्राइब करेंगे तो हम अपने सेटअप को और ज़्यादा बड़ा करेंगे, और बड़ा करके और नए नए परिंदे और नए नए पेट लेकर के आएंगे। दोस्तों हमने एक साइबेरियन हस्की का भी ऑर्डर दिया है, तो वो भी पपी जल्दी हमारे सेटअप पर आ जाएगा। विद इन 1 वीक के अंदर साइबेरियन हस्की आ जाएगा, वो भी ब्लू आइज के साथ। तो आप लोग यार सब्सक्राइब करें, आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं यार, आप सब्सक्राइब करेंगे तो मैं मोटिवेट हूँगा और मैं अपने सेटअप को और ज़्यादा बढ़ाऊंगा। तो दोस्तों मिलते हैं कल किसी और व्लॉग में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।